आप इसका पढ़ लो, सूरह अल-अराफ की आयत नंबर 188। ए नबी तुम फरमाओ, मैं तो अपनी जान के हक में भी किसी नफे और नुकसान का मालिक नहीं, इल्ला माशा अल्लाह, मगर वो जो अल्लाह चाहे। वलौ कुन्तु आलमुल गैब लस्तक्सरतु मिनल खैर, और अगर मैं गैब की बातें जानता होता तो बहुत से फायदे जमा कर लेता और मुझको कोई तकलीफ न पहुंचती। मैं तो मोमिनों को डर और खुशखबरी सुनाने वाला हूँ।